आज मेरे पास एक यूबोन का साउंड बार आया था। इसमें साउंड नहीं आ रहा था और इसकी ये जो साउंड की आईसी थी ना, ख़राब थी। तो हमने इसमें जुगाड़ करके ये वाला मॉड्यूल कार्ड लगाया ऑडियो का 5 वोल्ट वाला, और इसमें स्विच भी ख़राब था। तो हमने स्विच तो ये यहाँ से ऐसे जुगाड़ करके लगा दिया। और जब हमने ये साउंड कार्ड लगाया ना, तो इसमें ना वोल्टेज ड्रॉप की प्रॉब्लम आ रही थी। तो हमने एक तार ये यहाँ से उठाई, सीधा स्विच में दे दी, तो उससे हमारी वो प्रॉब्लम भी दूर होगी। देख सकते हो, अगर पिन आउट वगैरह नहीं मिल रहा होता है, जुगाड़ कर सकते हो आप भी।